What's up guys? आज का वीडियो है about these pocket knives. So आप लोग मोटरसाइकिलिंग ट्रिप्स पे जाते हो. I know a lot of you do. मैं भी जाता हूँ मोटरसाइकिलिंग ट्रिप्स पे and sometimes I feel के एक टूल होना चाहिए, something for safety. If you are out there in forest है या it's wilderness and you need something that is handy, एक tool. तो मैं पॉकेट नाइफ्स देख रहा था. मैं सोच रहा था कि अगर कुछ अच्छा सा मार्केट में मिल जाए. सो आई जस्ट फाउंड दीज. इट्स एक ब्रांड है, इट्स कॉल्ड कर्शॉ. सो ये मैंने वॉलमार्ट से लिए. इट्स अबाउट $20. आई डोंट नो अगर ये इंडिया में मिलते हैं या नहीं, बट अगर आप देख सकते हैं यहाँ पे, these are like 3.4 inch and 3.5 inch की ब्लेड्स है. एंड इसकी ग्रिप काफ़ी कंफर्टेबल है. इट सेज के यहाँ पे जो हैंडल्स है दे आर नायलॉन में मटेरियल के हैं. एंड देन दीज ब्लेड्स आर स्टील ब्लेड्स. सो 3CR13 मतलब कि ये इसका एलॉय का कॉम्पोजिशन है. सो इट्स प्रॉब्ली 13% क्रोमियम एंड अपार्ट फ्रॉम अदर एंड आई थिंक 0.3% कार्बन. दैट्स व्हाट इट मीन्स. और इस पे आप देख सकते हो इट हैज़ अ लिटिल बिट ऑफ अ डार्क फिनिश. एंड इसके साथ एक टूल भी है. आई डोंट नो ये टूल किसके लिए है. और ऑब्वियसली जस्ट लाइक मोस्ट ऑफ थिंग्स ये भी मेड इन चाइना है, ऑल्दो इट सेज डिज़ाइन इन द US. सो लेट्स क्विकली ओपन दिस अप. I think I need to be careful because these blades are like they don't have a sheath. उसके ऊपर कोई कवर नहीं है. ये दो नाइफ्स निकले हैं इसमें से. ये पैकेजिंग मैं ऑनेस्टली बताऊं तो बहुत ही गंदा पैकेजिंग होता है इस टाइप का, जिसमें आपको ऐसे इट्स लाइक अ कार्डबोर्ड. मेरी सीजर्स ऑलमोस्ट टूट गई थी ये निकालते निकालते. बट ये दो नाइफ्स है और आई थिंक इसमें सिरेटेड एजेस हैं, इसमें नहीं है. ये डिफरेंस है. ब्लेड में यहाँ पे भी थोड़े सिरेशंस है, इसमें नहीं है. और बाकी आई थिंक ब्लेड की साइजेस तो ऑलमोस्ट द सेम है. और इसका मैकेनिज़्म इज़ समथिंग लाइक दिस. सो ये जो है गेट अ बेटर व्यू. ये यहाँ पे एक छोटा सा ये मेटल का स्ट्रिप है. यू पुश इट इन और ऐसे करो एंड इट शुड गो स्ट्रेट इन. या एंड दूसरे वाले का तो वही है, इट्स द सेम. सो डू दिस एंड इट गोज स्ट्रेट इन एंड दैट्स द साइज बेसिकली. और इसके साथ जो ये टूल आया था इसमें ऐसा एक स्क्रू ड्राइवर बिट है. और यहाँ पे ये it's like you can store different sizes of these screwdriver bits. I don't know इसका. Oh, ये tool is for this knife. Okay, so you can tighten this. It fits in here. Okay, pretty cool. So ये basically ये knife का maintain करने का tool है. Is just to tighten the screws and all. And yeah, ऐसे रामपुरी की तरह खुल रहा है. सो ठीक है, अच्छा है.
गुड फॉर प्रोटेक्शन, और वैसे भी इन जनरल अगर आपको लाइक टेंट के रोप्स या कुछ अगर आपको कट करना है तो आई थिंक दिस शुड बी प्रीटी हैंडी. ओके, सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया. अगर पसंद आया तो जस्ट लीव अ कमेंट, do like and subscribe like most YouTubers say, and I'll try to post more videos. Thank you.